आज हम लोग देखेंगे प्रिपरेशन फाइबर प्रिपरेशन इन वर्टिकल बॉक्स। हमारे पास दो तरह का बॉक्स है। इस बॉक्स को हॉरिजॉन्टल बॉक्स बोलते हैं, जिसके बारे में हम पिछला वीडियो में बता चुके हैं। आज हम लोग इस बॉक्स पे प्रिपरेशन करके देखेंगे। इसको वर्टिकल बॉक्स बोलते हैं। ये स्पेशली यूटी केबल के लिए ही आता है। इसमें हम 12-24 तक ही फाइबर को प्रिपेयर कर सकते हैं। इससे ज़्यादा का प्रिपरेशन करने के लिए फिर हमको इससे बड़ा बॉक्स लेना पड़ता है। तो प्रिपरेशन करने के लिए हमको कौन कौन सा टूल्स चाहिए और क्या क्या चीज़ चाहिए। टूल्स में हमको चाहिए एक नाइफ, एक स्क्रूड्राइवर, टिश्यू पेपर, वाइप्स और यह है आइसोप्रोफाइल अल्कोहल, और उसके बाद कुछ स्लीव और टाई। हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बॉक्स को खोलेंगे। हमारे पास जो बॉक्स है वो है 4-वे बॉक्स। इसको 4-वे बॉक्स इसलिए बोलते हैं कि इसमें 4 वायर जाने का स्पेस होता है। अब इसको हम निकालेंगे। इस कैप को हम लोग अलग रखेंगे और हम लोग को यहां से इस पे काम करना होता है। ये इसका प्लेट है। प्लेट के हटाने के बाद हम लोग को मिलता है क्या, ट्रे। ये डबल ट्रे का बॉक्स है। हम लोग अभी एक ट्रे पे काम करेंगे, इसलिए एक ट्रे निकाल देंगे। सिंगल ट्रे हम लोग का बचता ही है और इसी पे हम लोग काम करते हैं। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग करेंगे फाइबर को जहां होल्ड करेंगे उसका स्क्रू ढीला करेंगे। ये फाइबर को होल्ड करने के लिए दिया जाता है ताकि यहां पे हम लोग फाइबर को होल्ड कर सकें। थोड़ा सा नजदीक लगे दिखाना। ये मेरा खुल गया है, तैयार हो गया है। उसके बाद हम लोग फाइबर को छीलेंगे। फाइबर छीलने के लिए हम लोग नाइफ का इस्तेमाल करेंगे। ये यूटी केबल है इसलिए हम लोग नाइफ से छील लेंगे। एलटी केबल होता तो इसके लिए हम लोग को जैकेट कटर की आवश्यकता होती। एक निश्चित दूरी उसके बाद हम लोग टिश्यू के सहायता से इसको साफ करेंगे ताकि इसका जेल निकल जाए। हम इसे बताने के मकसद से ये कर रहे हैं, इसलिए इसको थोड़ा कम छीलें। आप लोग जब छीलिएगा तो इसको थोड़ा ज़्यादा छीलिएगा। अब इसको अल्कोहल और वाइप्स के सहायता से भी 1-2 बार पोंछ लेंगे ताकि इसमें लगा हुआ जितना भी जेल है वो साफ हो जाए। जेल साफ करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, अब आता है इसको लगाने के बाद। सबसे पहले हम इसको खोलेंगे। उसके बाद इसके ग्रिप को निकालेंगे। ये ग्रिप होता है जो कि फाइबर में लगाया जाता है। सबसे पहले हम इस कैप को पहनाएंगे। ग्रिप पहनाने से पहले कैप पहना दीजिए। उसके बाद ग्रिप पहनाएंगे। ग्रिप को इस तरह से पहनाएंगे। ये पतला वाला सिरा आगे की तरफ होगा और मोटा वाला सिरा
पीछे की तरफ होगा। अब ग्रिप पहनाने के बाद इसमें हम लोग फाइबर को लगाएंगे। इसको हम लोग केबल होल बोलते हैं, जिसके माध्यम से हम लोग केबल को अंदर ले जाते हैं। केबल को हम लोग पूरा ट्रे तक ले जाएंगे। केबल को जो है वो पूरा हम लोग ट्रे तक रखेंगे। केबल लगाने के बाद पहले हम लोग इसको टाइट करेंगे, और उसके बाद फिर यहाँ स्क्रूज को हम टाइट कर लेंगे, ताकि केबल को यही होल्ड रखता है। और इसको टाइट करने में ये ध्यान जरूर देंगे कि ये इतना टाइट हो कि केबल पीछे की तरफ न खींचे, और इतना भी टाइट ना हो कि केबल यहीं कट जाए। ये हो गया। अब एक तरफ हमने छीला तो दूसरे तरफ हमने छील के रखा होगा। सेम प्रोसेस इसको करेंगे। पहले हम इसको खोलेंगे, इसके अंदर से ग्रिप निकालेंगे, पहले कैप पहनाएंगे, उसके बाद ग्रिप पहनाएंगे, ग्रिप केबल को एक तो पकड़ बनाता है, और दूसरा चीज केबल को क्या करता है कि होल में मेंटेन रखता है। होल बड़ा होता है, केबल छोटा होता है, तो ग्रिप डाल देने से क्या होता है कि केबल इधर उधर नहीं होता है। अब इसको, इस स्क्रू को हम लोग टाइट कर देंगे। ये स्क्रू यहाँ पे होगा, स्क्रू टाइट करने के बाद अब आती है टाई लगाने की बारी। तो टाई हम लोग इसमें लगाएंगे, प्ले करो। उसके बाद हम लोग टाई को लगा देंगे। बचे हुए चीज को कटर के सहायता से हम लोग काट लेंगे। दोनों तरफ एक एक टाई लगाएंगे।
टाई को ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे, जितना ज़रूरत हो उतना ही करेंगे। अब आता है स्लीव लगाने का बारी। तो हमारे पास स्लीव भी है, तो हम लोग एक एक करके सब में स्लीव लगा लेंगे। इसी तरह से हम लोग पूरे में स्लीव लगा लेंगे। उसके बाद हमारा फाइबर जो होगा वो स्प्लाइस के लिए प्रिपेयर तैयार हो जाएगा। ये था पूरा प्रिपरेशन। इस प्रिपरेशन को जिनका कल असेसमेंट टेस्ट है वो जरूर ध्यान देंगे, ज़्यादा ध्यान देंगे। जिनका भी कल असेसमेंट टेस्ट है वो सुबह 8 से 8:30 के बीच में सेंटर पे आ जाएंगे, और बाकी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक जरूर करेंगे। धन्यवाद।